નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ এড્યુકેશનમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ 11 વિષય હિન્દી ચેપ્ટર 12 ના સ્વાધ્યાયના સોલ્યુશનની સંપૂર્ણ ચર્ચા કરીશું તો જો તમે ચેનલમાં નવા હોઈ તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરી દો જેથી તમામ વિષયની માહિતી તમને મળતી રહે તો ચાલો શરૂ કરીએ ચેપ્ટર 12 દુખ प्रश्न एक दिए गए विधानों की पूर्ति करके उचित विकल्प चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए प्रश्न एक अपमान और तिरस्कार होने पर मन से खाली जगह जिसका उत्तर आएगा अपमान और तिरस्कार होने पर मन वितृष्णा से भर जाता है बीजो प्रश्न दिलीप चुपचाप खाली जगह की तरह अपने दुख को सहेगा जिसका उत्तर आएगा दिलीप चुपचाप शहीद की तरह अपने दुख को सहेगा प्रश्न त्रण, वृक्षों के भिगे पत्ते, बिजली के प्रकाश में खाली जगिया रहे थे जिसका उत्तर आएगा वृक्षों के भिगे पत्ते, बिजली के प्रकाश में चमचमा रहे थे प्रश्न चार स्त्री महली सी खाली जगह में शरीर लपेटे बैठी थी ધોતી મેલીપને ખાલી જગ્યા આગળ વધતા પહેલા અમારી એપ્લિકેશન છે વેત ડિજિટલ એજ્યુકેશન જેને ગુગલ પ્લે સ્ટોર પરથી ઇન્સ્ટોલ કરો ઇન્સ્ટોલ કર્યા બાદ ઓપન બટન પર ક્લિક કરો ત્યારબાદ અહીં તમારો મોબાઈલ નંબર એન્ટર કરીને સેન્ડ ઓટીપી પર ક્લિક કરો એટલે ચાર અંકનો ઓટીપી આવશે તેને એન્ટર કરો એટલે લોગિન થઈ જશો ત્યારબાદ આ પ્રકારનું પેજ જોવા મળશે અહીંથી તમને ગુજરાત સરકાર દ્વારા પ્રકાશિત એકમ કસોટીના પેપર સોલ્યુશન એ ઉપરાંત અહીંથી તમને તમામ ઇમ્પોર્ટન્ટ માહિતી અને બોર્ડ દ્વારા પ્રકાશિત પેપરના સોલ્યુશન તદુપરાંત અહીંથી તમને યુટ્યુબ વિડીયોઝમાં જતા જે તે ધોરણના વિષયવાઇઝ પ્રકરણવાઇઝ સોલ્યુશન જેમાં પાઠની સમજૂતી તમામ વિષયની માહિતી મળતી રહેશે તો આ માહિતી ઉત્તર એક એક વાક્ય મેં લખીએ પ્રશ્ન એક હેમા આપની મા ઘર ક્યો ચલી ગઈ જીસકા ઉત્તર આયેગા દિલીપ હેમા કી સહેલી કે સાથ सिनेमा देखने आया था इसलिए हेमा रूठ गई और अपनी माँ के घर चली गई प्रश्न बे बिजली के लैम्प किस भाव से प्रकाश डाल रहे थे जिसका उत्तर रहेगा बिजली के लैम्प निष्काम और निविकार भाव से अपना प्रकाश डाल रहे थे प्रश्न त्रन दिलीप को समीप खड़ा देख लड़के ने क्या कहा किसका उत्तर आएगा दिलीप को समीप खड़ा देख लड़के ने कहा एक एक पैसे में एक एक प्रश्न चार लड़के की माँ बाबू के यहाँ क्या काम करती थी इसका उत्तर आएगा लड़के की माँ बाबू के घर चौका बर्तन चौका कर, बर्तन करती थी प्रश्न त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए प्रश्न एक मनुष्य का मन वितरषणा से कब भर जाता है जिसका उत्तर रहेगा जब कोई आदमी दूसरों की अपेक्षा किसी व्यक्ति को अपना समझकर उस पर भरोसा करता है तो उससे वह कृतज्ञता की उम्मीद नहीं करता मगर जब उसी से अपमान और तिरस्कार मिलता है तो मन वित्रषणा से भर जाता है प्रश्न बे जगत के अद्भुत नमूने क्या है जिसका उत्तर आएगा दिलीप रात को साढ़े नौ बजे मिंटो पार्क से सुनसान मार्ग से घर लौट रहा था मनुष्यों के अभाव की परवाह न करके सड़क के किनारे स्तब्ध खड़े बिजली के लैंपों के प्रकाश में लाखों पतंगे गोल बांध बांध कर मृत्यु कर रहे थे इन्हें देखकर उसे लगा ये जगत के अद्भुत नमूने है प्रश्न त्रन बाबू के लड़के की माँ को काम से क्यों हटा दिया जिसका उत्तर आएगा लड़के की माँ एक बाबू के यहाँ ढाई सौ प्रति माह पर चौका बर्तन का काम करती थी जगत की माँ ने बाबू से कहा कि वह दो सौ में सब काम कर देगी इसलिए बाबू की घरवाली ने उसे काम पर रख लिया और लड़के की माँ को हटा दिया प्रश्न चार स्कूल वालों ने जगत की माँ को क्यों निकाला जिसका उत्तर आएगा जगत की माँ स्कूल में लड़कियों को घर से बुलाकर लाती थी स्कूल वालों ने लड़कियों को घर से लाने के लिए मोटर रख ली इसलिए स्कूल वालों ने जगत की माँ को निकाल दिया प्रश्न पांच दिलीप ने पत्र फाड़कर क्यों फेंक दिया जिसका उत्तर आएगा दिलीप ने खोमचे वाले बच्चे के झोपड़े में अपनी आंखों से दुख को प्रत्यक्ष रूप से देखा था उसकी नजर में सच्चा दुख वही था उसने सोचा कि काश हेमा यह समझ पाती कि दुख किसे कहते हैं। उस दुख के सामने हेमा का दुख कोई माने मायने नहीं रखता था इसलिए दिलीप ने पत्र फाड़कर फेंक दिया प्रश्न चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पांच छह वाक्यों में लिखिए प्रश्न एक दिलीप के मन में क्षोभ का अंत न रहा क्यों उत्तर दिलीप ने हेमा को पूरी स्वतंत्रता दी थी वह उसका बहुत आदर करता था हेमा के प्रति उसके मन में अत्यंत प्रेम था इसके बावजूद वह हेमा को संतुष्ट न कर सका वह हेमा की सहेली के साथ सिनेमा देखने आया तो वह दिन भर रूठी रही और दूसरे दिन आपके माई के चली गई सॉरी अपने माई के चली गई हेमा को ऐसे व्यवहार से खिन्न होकर दिलीप के क्षोभ का अंत न रहा प्रश्न बे मृत्यु करते पतंगे कैसे दिख रहे थे जिसका उत्तर आएगा कई घंटे एकांत में रहने के बाद दिलीप घर लौट रहा था सड़क लगभग सुनसान थी मनुष्य के अभाव की कुछ भी परवाह न करके लाखों पतंगों की बिजली के लैंपों के चारों ओर नृत्य कर रहे थे प्रत्येक पतंगा एक नक्षत्र की तरह अपने मार्ग पर चक्कर काट रहा था कोई दाए तो कोई बाए तो कोई विपरीत गति में चक्कर काट रहा था पर कोई किसी से टकराता नहीं था वे उसी तरह दिख रहे थे जैसे तमाम ग्रह उपग्रह नक्षत्र आदि बिना आपस में टकराए गति करते हैं प्रश्न त्रन लड़के की कोठरी कैसी थी जिसका उत्तर आएगा लड़के की कोठरी की ऊंचाई आदमी के कद जितनी थी धुआं उगलती मिट्टी के तेल की ढिबरी कोठरी में धुंधला प्रकाश फैला रही थी एक छोटी चारपाई काली दीवार के सहारे खड़ी थी उसके पाए से दो एक मेले कपड़े लटक रहे थे इस तरह लड़के की कोठरी परिवार की दुर्दशा का करुण चित्र प्रस्तुत कर रही थी प्रश्न चार दिलीप के लिए क्या देखना असंभव था जिसका उत्तर आएगा दिलीप दिलीप ने लड़के की कोठरी में भीषण गरीबी का दृश्य देखा माँ स्वयं भूखी रहकर लड़के को दो सुखी रोटियां खाने को दे रही थी लड़का जानता था कि उसकी माँ भी भूखी है उसने एक रोटी माँ को दी पर माँ ने भूख न होने का बहाना करके वह रोटी बेटे को दे दी घोर अभावों में भी अपने पन के इस दृश्य ने दिलीप के हृदय को पिघला दिया इसलिए और कुछ देखना उसके लिए असंभव था प्रश्न 5 निम्नलिखित गद्यांशों का आशय स्पष्ट कीजिए पहलू मनुष्य के बिना भी संसार कितना व्यस्त और रोचक है जिसका उत्तर आएगा दिलीप एकांत की खोज में मीटो पार्क में गया था वहां से लौटते समय उसे कोई व्यक्ति दिखाई नहीं दिया पर सड़क के किनारे वाले बिजली के लैंपों के चारों ओर लाखों पतंगे गोल बांध कर मृत्यु कर रहे थे लैंप के नीचे से आगे बढ़ने पर उसकी छोटी परछाई उसके आगे फैलती जा रही थी पेडों की टहनियों की परछाई उसके ऊपर से निकल रही थी पत्ते की किरणों से चमक रहे थे यह सब देखकर दिलीप को लगा कि मनुष्य के बिना भी संसार कितना व्यस्त और रोचक है बीजू काश तुम जानती दुख किसे कहते है तुम्हारा यह रसीला दुख तुम्हें न मिले तो जिंदगी दुभर हो जाए जिसका उत्तर आएगा। दिलीप ने झोपड़ी में बच्चे और उसकी माँ की गरीबी में उसकी कंगाली का दुख देखा था दिलीप को उस दुख के सामने अपनी पत्नी हेमा का दुख न लगता है वह सोचता है कि काश हेमा ने सच्चा दुख देखा होता तब उसे पता चलता कि दुख क्या होता है जिसे दुख मानकर वह तुमक कर मायके चली गई है वह दुख दुख नहीं कहा जा सकता ऐसी बातें जीवन में होती रहने वाली आम बातें हैं। थैंक यू